फिनिक्स नगरी का राजकुमार रॉबिन अपनी खूबसूरती के लिए बड़ा ही मशहूर था। सभी लड़कियां उसकी दीवानी थी। बड़े बड़े देशों से उसके लिए विवाह के प्रस्ताव आया करते थे, लेकिन राजकुमार रॉबिन अपनी ही सुंदरता में इतना खोया हुआ था कि वो हर एक प्रस्ताव ठुकरा देता। दिन भर वो सिर्फ अपने आप को ही आईने में निहारता रहता। वाह, मेरी खूबसूरती का तो कोई जवाब नहीं। मेरे जैसा सुंदर राजकुमार तो पूरी दुनिया में नहीं होगा। एक बार रॉबिन शिकार के लिए निकला। जंगल में उसे एक बड़ा ही सुंदर तालाब दिखाई दिया। अरे वाह, कितना सुंदर तालाब है। थोड़ी देर यहाँ पे आराम कर लेता हूँ। रॉबिन उस तालाब के पास पानी पीने जाता है। जैसे ही वो पानी पीने के लिए झुकता है, जल में पड़े अपने ही प्रतिबिंब को देख वो खुश हो जाता है। इससे सुंदर और दुनिया में भला क्या हो सकता है। तभी राजकुमार के कानों पर एक आवाज आती है। बेटा, बड़ी प्यास लगी है, थोड़ा पानी ला के दे सकते हो? राजकुमार देखता है थोड़ी दूर एक बूढ़ी औरत खड़ी है। हाँ? तुम हो क्या चीज? तुम जैसी बदसूरत और भयानक चीज मैंने आज तक नहीं देखी। बेटा, बुढ़ापे में सभी की हालत मुझ जैसे ही हो जाती है। तुम भी जब बूढ़े हो जाओगे तब। क्या कहा तुमने? मैं और बूढ़ा? बदसूरत बुढ़िया, दूर हो जाओ मेरी नजरों के सामने से। तुम्हारी परछाई को भी मैं छूना नहीं चाहता। रॉबिन के इतना कहने पर वो बूढ़ी औरत वहाँ से अदृश्य हो जाती है और उस जगह पे एक सुंदर सी परी प्रकट होती है। तुम्हारा चेहरा भले ही खूबसूरत हो रॉबिन, मगर तुम्हारा मन कीचड़ से भी मैला है। तुम्हें अपनी सुंदरता पे बड़ा घमंड है ना? तो सुनो, आज से तुम इस तालाब में रहने वाले एक मेंढक के रूप में बदल जाओगे। परी के इन शब्दों के साथ ही राजकुमार रॉबिन एक बेढंगे मेंढक के रूप में बदल गया। अपना ये बदला हुआ रूप देख रॉबिन परी के सामने रोने और गिड़गिड़ाने लगा। मुझे माफ कीजिए, इतनी बड़ी सजा मत दीजिए मुझे। मैं दोबारा ऐसी गलती नहीं करूँगा, मुझे माफ कर दीजिए। ठीक है, जब कोई राजकुमारी तुम्हें अपना दोस्त मान लेगी और सच्चे मन से और प्यार से तुम्हें चूम लेगी, तभी तुम अपने असली रूप में वापस आ पाओगे। इतना कहकर परी अदृश्य हो गई। वो मेंढक भी किसी राजकुमारी की राह देखते हुए उस तालाब में अपने दिन बिताने लगा। ओ मेरी राजकुमारी, तू जल्दी से आ जाना। मैं रोज गाऊं गाना, मेरे दिल का यही फसाना। तू जल्दी से आ जाना, तू जल्दी से आ जाना, मेरे दिल का यही फसाना। मैं रोज गाऊं गाना। अयो, ये किसने फेंका? अरे तेरा ये बेसुरा गाना सुन किसी ने पत्थर फेंक के मारा होगा। अब तो चुप हो जा। ऐसा क्या? अचानक मेंढक की नजर तालाब के किनारे बैठी एक खूबसूरत लड़की पर पड़ती है। क्या ये कोई राजकुमारी है? वो कूदते हुए उस लड़की के पास जाता है। क्या तुम कोई राजकुमारी हो? तुम्हें इससे मतलब? चले जाओ यहाँ से। दिखता नहीं मैं रो रही हूँ। पर तुम रो क्यों रही हो? मेरी सुनहरी गेंद इस तालाब में गिर गई है। उसके बिना मैं महल वापस कैसे जाऊँ? महल? इसका मतलब तुम सच में राजकुमारी हो, है ना? हाँ बाबा, हाँ, मेरा नाम झिलमिल है और मैं एक राजकुमारी हूँ। अब तुम जाओ यहाँ से, भद्दे मेंढक। राजकुमारी झिलमिल, मैं तुम्हारी मदद कर सकता हूँ। मैं वो गेंद तुम्हें वापस लाके दे सकता हूँ। क्या सच में? तुम झूठ तो नहीं बोल रहे? नहीं, मगर तुम्हें मेरी 3 शर्तें माननी पड़ेगी। तुम्हें मेरे साथ दोस्ती करनी पड़ेगी, मेरे साथ खाना भी खाना होगा और मैं तुम्हारे तकिए पे सिर रखकर सोऊंगा भी। बस इतनी सी बात? मुझे मंजूर है। जाओ, अब जल्दी से मेरी वो गेंद लेके आओ। झिलमिल की हाथ सुनकर मेंढक को बड़ा हर्ष हुआ। उसने तालाब में डुबकी लगाई और वो सुनहरी गेंद ढूंढकर उसे झिलमिल के हाथों में सौंप दिया। गेंद मिलते ही झिलमिल वहाँ से भाग निकली। बेढंगा बदसूरत मेंढक, भला एक राजकुमारी मेंढक से दोस्ती करेगी? रात को जब झिलमिल राजा के साथ खाना खाने बैठी, अचानक वो मेंढक खिड़की में से उछलकर मेज पर आ पहुंचा। उसे वहाँ देख झिलमिल घबरा गई। राजकुमारी, आप अपना वादा तोड़ रही हो। ये आपको शोभा नहीं देता। वादा?
कैसा वादा? मेंढक ने राजा को सारी बात बताई। क्या ये बात सच है झिलमिल? हाँ पिताजी। तो फिर तुम्हें अपना वादा निभाना चाहिए। झिलमिल को राजा की बात माननी ही पड़ी। मेंढक ने बड़ी ही खुशी से एक ही थाली में राजकुमारी के साथ खाना खाया। रात को जब राजकुमारी अपने कमरे में सोने के लिए आई, तब मेंढक पहले से ही उसके तकिए पर सिर रखकर आराम कर रहा था। तुम यहाँ पे नहीं सो सकते। बिल्कुल सो सकता हूँ, तुमने वादा जो किया है। रो मत राजकुमारी, मुझसे दोस्ती करना इतनी भी बुरी बात नहीं है। तुम्हें जल्द ही पता चल जाएगा। देखो, मैं तुम्हारे लिए नाच सकता हूँ। हाँ? ये देखो, मैं नाच रहा हूँ। ये देखो, कैसा लग रहा है मेरा नाच? और हाँ, मैं तुम्हारे लिए गा भी सकता हूँ, जिससे तुम्हें अच्छी नींद आ जाएगी। ये मेंढक तो सच में मजेदार है। ओ मेरी राजकुमारी, तू जल्दी से सो जाना। मैं गाऊं बस एक यही गाना, तू जल्दी से सो जाना। ये भी कोई गाना है? तुम बदसूरत तो हो ही, साथ ही में बेसुरे भी हो। ऐसा बोलकर झिलमिल ने वो तकिया जोरों से हवा में उछाल दिया। बेचारा मेंढक इस झटके से दीवार पर जा टकराया और वहीं पे बेहोश होकर गिर पड़ा। ये देख झिलमिल घबरा गई। ये मैंने क्या कर दिया? मेंढक, नन्हे मेंढक, उठ भी जाओ मेरे प्यारे मेंढक। तुम सच में बड़े ही मजेदार हो। अब उठ भी जाओ, मैं सच में तुमसे दोस्ती करना चाहती हूँ। मैंने तुमसे कितना बुरा बर्ताव किया, लेकिन फिर भी तुमने मेरे लिए गाना गाया, मुझे खुश करने की कोशिश की। तुम सच में कितने अच्छे हो, प्यारे हो। अब उठ भी जाओ। ऐसा कहकर राजकुमारी रोने लगी और उसने मेंढक को उठाकर हल्के से चूमा। जैसे ही झिलमिल ने मेंढक को चूमा, उसके शरीर में से एक तेज रोशनी निकलने लगी। पहले तो वो घबरा गई, मगर जैसे ही उसने देखा कि मेंढक की जगह पर एक बड़ा ही हसीन राजकुमार खड़ा है, वो दंग रह गई। क्या तुम कोई राजकुमार हो? हाँ झिलमिल, मेरा नाम रॉबिन है। मेरी घमंड की वजह से ही मुझे ये रूप मिला था, जिससे आज तुमने मुझे आजाद कर दिया। मैं तुम्हारा बहुत आभारी हूँ। जैसे ही राजकुमार ने झिलमिल का हाथ थामा, झिलमिल का चेहरा शर्म से लाल हो गया। ये बात राजा को भी पता चली और उसने उन दोनों की शादी बड़े ही धूमधाम से की। शादी में तालाब के सभी मेंढकों को भी न्योता भेजा गया था। देख भाई देख, ये दुनिया देख, मन की आँखों से दुनिया देख। सूरत पे न जा, सीरत देख, मन की आँखों से दुनिया देख।